माननीय श्री सतनाम सिंह संधूट डिमांड टू ग्रांट ट्राइबल स्टेटस टू मार्जिलाईट ट्राइबल कम्युनिटीज फ्रॉम पंजाब बहुत बहुत धन्यवाद सर मैं पंजाब की बेहद पछड़ी हुई जनजाति वर्गों जिनमें मुख्य रूप में बाजीगर बौरिया गडला नट सांसी बराद और बंगाली कम्युनिटी शामिल हैं को अनुसूचित जनजाति का दर्जा देने का मुद्दा सदन के सामने रखना चाहता हूँ चेयरमैन साहब प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने पछड़ी जनजातियों के विकास और सम्मान के लिए कई क्रांतिकारी कार्य किए हैं पिछली पछड़ी जातियों जनजातियों के बच्चों की क्वालिटी एजुकेशन के लिए मॉडल स्कूल खोले गए हैं इनकी लाइवलीहुड के लिए ट्राइबल मल्टीपर्पज मार्केटिंग सेंटर बनाए गए हैं स्किल सेल अनिमिया के खात्मे के लिए भी कदम उठाए गए हैं और सबसे बड़ी बात भगवान बिरसा मुंडा के जन्मदिवस को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाने की घोषणा कर इन पछड़े वर्गों को बड़ा सम्मान दिया गया है इसके साथ ही श्री नरेंद्र मोदी जी ने शेड्यूल ट्राइब की लिस्ट में कई नए ट्राइब्स को शामिल करके इन जनजातियों को सबका साथ सबका विकास के मूल मंत्र के साथ जोड़ा है लेकिन इन सबका फायदा पंजाब की पछड़ी जनजातियों को अब तक नहीं मिला अध्यक्ष महोदय ये बहुत हैरानी की बात है कि पंजाब की कोई भी जनजाति शेड्यूल ट्राइब के रूप में रिकोगनाइज नहीं है पंजाब के 40 से ज़्यादा जनजातियों का जिक्र आता है कुछ एथोग्राफिक स्टडीज़ ने यह साबित किया है कि पंजाब के कम से कम सात ट्राइबल कम्यूनिटीज़ को एस एस टी का दर्जा दिया जाना जरूरी है इन कम्यूनिटीज़ में बाजीगर बौरिया गडला नट सांसी बराद और बंगाली समुदाय शामिल हैं सिकलीगर सिख समुदाय भी ऐसी ही एक जनजाति है जो लड़ाइयों में देश और धर्म की रक्षा के लिए हथियार बनाती थी लेकिन आज ये समाज हाशिए पर चला गया है चेयरमैन साहब मुझे ये बताते हुए बेद हो रही है कि सालों तक पंजाब के अलग अलग मुख्यमंत्रियों ने इन जनजातियों के लिए एस के रूप में रिकोगनाइज करने के वादे किए जो आज तक वफा नहीं हुए इनकी वजह से पंजाब में बसने वाली पछड़ी श्रेणी के जनजाति के लोग मोदी सरकार द्वारा दिए जा रहे लाभ से वंचित हैं चेयरमैन साहब इन पछड़े हुए वर्गों को एस टी की रिकोगशन नहीं मिलने से ना इनके बच्चों को दाखिला मिला ना इन्हें आरक्षण मिला और ना इन्हें स्कॉलरशिप मिली और ये पहले से पछड़े हुए लोग विकास की दौड़ में हाशिए पर चले गए हैं चेयरमैन साहब कई कमीशन और प्यूटर इंस्टीट्यूशन द्वारा की गई स्टडीज़ ने बाजीगर बौरिया गडला नट सांसी बरात और बंगाली जनजातियों को शेड्यूल ट्राइब्स के दर्जे का हकदार माना है मैं आपके माध्यम से मांग करता करना चाहता हूं कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा पछड़ी जनजातियों के लिए दिए जाने वाले लाभ जो भारत के जन जन तक पहुंच रहे हैं पंजाब के इन समुदायों को भी जरूर मिलने चाहिए चेयरमैन सर एसटी का दर्जा मिलने से पंजाब की इन जनजातियों को रिजर्वेशन शिक्षा रोजगार के अवसरों के साथ साथ राजनीतिक और सामाजिक क्षेत्रों में भी बेहतर मिल सकेगा ऐसा इन कम्युनिटी की होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए बेहद अहम है चेयरमैन साहब पूरी दुनिया ने देखा है कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारत के वंचित और पछड़े वर्गों का भागे बदला है उनकी धन्यवाद